देखो क्या होगा अगर आप भी चिड़िया की तरह उड़ना चाहो। चिड़िया की तरह उड़ने के लिए आपको अपने हाथों को 1 सेकंड में 100 बार ऊपर नीचे चलाना होगा, पर ऐसा करने पर हवा के दबाव से आपके हाथों की नसें फट जाएंगी। पर क्या होगा अगर आप बड़े से पंखों की मदद से उड़ना चाहो, मैं बताऊंगा। पर पहले अगर एक तरफ राक्षस और दूसरी तरफ आपकी माँ हो तो आप किसे पसंद करोगे? माँ को पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज। दोस्तों, माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब करने में 1 सेकंड भी नहीं लगेगा। देखो, जब आप पंखों की मदद से उड़ने की कोशिश करोगे तो अगर आप ज्यादा तेजी से इन पंखों को चलाओगे तो ही आप उड़ सकते हो, पर ज्यादा टाइम तक ऐसा करना नामुमकिन है।